सोनम वांगचुक की गिरफ्तारी केवल एक व्यक्ति की गिरफ्तारी का मसला भर नहीं है, बल्कि यह हिमालयन क्षेत्रों के भौगोलिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक और पर्यावरणीय हितों पर असर डालने वाली एक बेहद बड़ी घटना है। इस गिरफ्तारी ने हम सभी के सामने कई सवाल खड़े कर दिए हैं। यह सवाल हैं अभिव्यक्ति की आजादी के खतरे में पड़ने के, यह सवाल है लोकतांत्रिक अधिकारों पर सरकारी शिकंजों के, यह सवाल है हमारे आपके हक हकूकों की आवाज उठाने वालों को मुकदमों और अन्य कानूनी तौर तरीकों से शांत करने के। आइए इन सभी सवालों के साथ आगे बढ़ते हैं और अब जब प्रख्यात पर्यावरण कार्यकर्ता और हिमालय के सरोकारों के प्रतिनिधि के चेहरे के रूप में जाने माने रेमोन मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित सोनम वांगचुक हिंसा भड़काने और उकसाऊ बयान देने के आरोप में गिरफ्तार होकर जेल में हैं, तो उनकी गिरफ्तारी पर देश भर से अलग अलग प्रतिक्रियाएं आ रही हैं। सरकार और उसके समर्थक वर्ग के लोग सोनम को लेह में हुई हालिया हिंसा के लिए जिम्मेदार बता रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ बड़ी संख्या में लोग उनकी गिरफ्तारी को लोकतंत्र के लिए एक बड़ा खतरा बता रहे हैं। इन सब के बीच ध्यान देने वाली बात महत्वपूर्ण यह भी है कि सोनम की गिरफ्तारी ऐसे समय में हुई है जब वो हिमालय के सरोकारों को लेकर लगातार सरकार की नीतियों पर गंभीर सवाल उठा रहे थे। लद्दाख को पूर्ण राज्य का दर्जा दिए जाने और संविधान की को छठी सूची में शामिल किए जाने की मांग के साथ वे न केवल अपने प्रदेश बल्कि समस्त हिमालयन वासियों के लिए एक उम्मीद की खिड़की खोल रहे थे। लद्दाख के सरोकारों को लेकर जिस तरह की चिंताएं सोनम जाहिर कर रहे थे और जिस तरह से वहां की समस्याएं और उनका समाधान बता रहे थे, लगभग उसी तरह की परिस्थितियां उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश और देश के अन्य हिमालयन क्षेत्र के राज्यों के सामने भी मुंह खड़ी हैं। अब जरा बात सोनम की गिरफ्तारी की कर लेते हैं। सोनम की गिरफ्तारी लद्दाख में कुछ दिन पहले हुई हिंसा के बाद की गई। 24 सितंबर 2025 को लेह में हुए हिंसक प्रदर्शनों में 4 लोगों की मृत्यु और 70 से अधिक लोग घायल हुए थे। गिरफ्तारी से पहले सोनम पिछले 15 दिनों से भूख हड़ताल पर थे, लेकिन 24 सितंबर को जैसे ही हिंसक घटनाएं हुई, उन्होंने अपना अनशन खत्म कर दिया और इसके 2 दिन बाद 26 सितंबर को उन्हें राष्ट्रीय सुरक्षा कानून यानी NSA के तहत गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया। उन पर आरोप है कि उन्होंने अपने भाषणों के माध्यम से युवाओं को भड़काया, जिसके परिणाम स्वरूप हिंसा हुई। हालांकि उन्होंने खुद और उनकी पत्नी ने इन आरोपों को पूर्णतः गलत बताया है। उन पर लगे आरोप सही हैं या गलत, यह तो अदालत ही तय करेगी, लेकिन विडंबना देखिए कि ये वही सोनम वांगचुक हैं जिन्होंने लद्दाख के -डिग्री तापमान वाले बर्फीले इलाकों में तैनात हमारी भारतीय सेना के जवानों के लिए नई तकनीक से लैस टेंट तैयार किए हैं। सुनने में ही अजीब लग रहा है कि सैनिकों के लिए गर्म टेंट बनाने वाला तो NSA के तहत जोधपुर में गिरफ्तार है और सैनिकों पर राजनीति करने वाले मौज में हैं। हिमालय की चिंताओं पर आवाज उठाने वाला जेल में है और हिमालय को तबाह करने वाले लोग मजे में हैं। लद्दाख को पूर्ण राज्य का दर्जा तथा संविधान की छठी अनुसूची में शामिल किए जाने की मांग को लेकर सोनम वांगचुक लंबे समय से आंदोलन कर रहे हैं। असल मायनों में देखें तो उनकी यह मांग केवल राजनीतिक स्टेटस हासिल करने की मांग नहीं है, बल्कि यह लद्दाख जैसे बेहद संवेदनशील क्षेत्र के प्राकृतिक संसाधनों और सांस्कृतिक विरासत की रक्षा की भी मांग है। दुनिया भर के एक्सपर्ट्स न केवल लद्दाख बल्कि पूरे हिमालय क्षेत्र की संवेदनशीलता को देखते हुए यहाँ किसी भी तरह के बाहरी अनावश्यक हस्तक्षेप से बचने की सलाह देते रहे हैं, मगर इसके बावजूद हमारी सरकारें उनकी सलाहों को लगातार नजरअंदाज करती रहती हैं। बहरहाल सोनम वांगचुक के संघर्ष पर लौटते हैं। पिछले साल इसी सितंबर के पूरे महीने में उन्होंने लेह से दिल्ली तक की लगभग 1000 किलोमीटर की लंबी पदयात्रा की थी, जिसमें उनके साथ करीब 150 लोग शामिल थे। इस यात्रा के बाद अगले महीने यानी अक्टूबर 2024 में उन्होंने 16 दिनों का अनशन किया, जिसे सरकार के आश्वासन के बाद खत्म कर दिया गया था। इससे पहले भी उन्होंने मार्च 2024 में 0 से भी कम डिग्री तापमान में 21 दिनों तक भूख हड़ताल की थी, लेकिन इन 3-4 वर्षों में सोनम पर कभी कोई आरोप नहीं लगा। न ही इन वर्षों में उनकी संस्था को मिलने वाली विदेशी फंडिंग पर कोई बात हुई। मगर इस बार जब लद्दाख में हिंसक प्रदर्शन हुए तो 2 दिन बाद ही विदेशी फंडिंग और हिंसा के आरोप में उन्हें जेल भेज दिया गया।
ऐसे में संदेह की सुइयां तो सरकार की तरफ भी उठती ही हैं। इन सभी तथ्यों को देखते हुए हमें यह जरूर सोचना होगा कि जिस तरह आज सोनम वांगचुक की गिरफ्तारी हुई है, उसी तरह भविष्य में जनता और अपने राज्यों की आवाज उठाने वाले लोगों को हिंसा, विदेशी फंडिंग या किसी भी अन्य आरोप की आड़ में सलाखों के पीछे डालकर उनके द्वारा उठाए जाने वाले सवालों को हमेशा के लिए खत्म किया जा सकता है। अंत में एक और बात कहना चाहूंगा कि लोकतंत्र की सफलता का पैमाना केवल चुनावी हार जीत नहीं है, बल्कि इसकी सार्थकता तभी है जब सत्ता लोगों की आवाज दबाने के बजाय उसे सुने। मुझे उम्मीद होगी कि एक जिम्मेदार और जागरूक नागरिक के रूप में आप इन सवालों पर जरूर गंभीरता के साथ में मनन करेंगे। आभार, धन्यवाद।